तस्वीरें हैं कि जगह जगह से हमें हिंसा की खबरें मिल रही हैं और पुलिस के साथ सीधी सीधी लड़ाई हो रही है। और हमारे साथ इस वक्त में हमारे साथी मनीष कुमार जुड़ रहे हैं पटना से। मनीष, इस समय बिहार की क्या स्थिति है? बिहार में किस तरीके से विरोध चल रहा है? देखिए, बंद का काफी व्यापक असर है। शायद ऐसे बंद की उम्मीद किसी को नहीं थी, क्योंकि बंद का बहुत ज्यादा प्रचार प्रसार नहीं हुआ था। हम पटना के डाकबंगला चौराहे में हैं, जहां पर अभी भी कुछ छात्र संगठन के लोग यहां पर अभी जमा हैं। लेकिन इसके अलावा अभी भी दोपहर के 1 बजने के बाद भी सुबह 10 बजे से लोग आ रहे हैं। अभी भी हमारे कैमरामैन हबीब आपको अपनी दाहिनी ओर दिखाएंगे कि कैसे अभी भी प्रदर्शनकारी जो है यहाँ पर बड़ी संख्या में आ रहे हैं। कुछ देर पहले तक यहाँ पर अभिषेक आरजेडी के विधायकों ने बिहार विधानसभा से यहाँ तक मार्च किया था। सभी उनके आरजेडी के सहयोगी दलों के लोग थे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इस मुद्दे पर जनता दल यूनाइटेड के विधायक, बीजेपी के, कांग्रेस के विधायक ने एक राज्यपाल को भी जाके मेमोरेंडम दिया है और जगह जगह कुछ हिंसक घटनाओं की भी जो है, हिंसक झड़पों की भी खबरें आ रही हैं। और इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि इसके अलावा जो है बंद का जो है असर तस्वीरें दिखाते रहिए। अमूमन ये देखा जाता है कि दोपहर के बाद जो है, हाँ, यहाँ पर काफी शोर हो रहा है, इसलिए थोड़ी आवाज जो है तो आप इतने ज्यादा डिस्टर्बेंस हो रही है। मैं आपको बता दूं कि दोपहर के बाद अमूमन देखा जाता है कि प्रदर्शनकारियों की संख्या कम हो जाती है, लेकिन आप देख सकते हैं कि वो चाहे बीएसपी हो, कांग्रेस हो, सब अपने अपने झंडे लेकर जो है, और खासकर आज के प्रदर्शन के दौरान जो है वो युवा वर्ग का, यूथ का, जो उनका दलितों का, स्टूडेंट विंग का जो है वो सबसे ज्यादा ये पार्टिसिपेशन देखा जा रहा है। हालांकि कई जगहों पर हाई कोर्ट के पास हमने देखा था कि वकीलों ने अलग से अपना प्रदर्शन निकाला था। इसके अलावा जो है छोटे छोटे संगठनों ने भी इस बंद को समर्थन दिया था। बंद के पूर्व जो है किसी को ऐसी उम्मीद नहीं थी कि बंद इतना व्यापक होगा, लेकिन ये बंद अपने आप में काफी ज्यादा इसका इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। अभिषेक, मनीष, राज्य की सरकार पहले तो ये बताएं कि राजनीति के लिहाज से ये इस समय किसको सूट करता है सबसे ज्यादा? और हालांकि चुनाव 2019 के बहुत दूर हैं, लेकिन मैं उनसे भी इस प्रदर्शन को इसलिए जोड़ रहा हूं क्योंकि इतनी उम्मीद तो किसी ने की नहीं थी कि इतना बड़ा व्यापक प्रदर्शन हो जाएगा। और ये भी कि जेडीयू इस समय कहां खड़ा हुआ है इन प्रदर्शनों के बीच में? अभिषेक, देखिए, जो जेडीयू पार्टी है उसने पहले ही कहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसके खिलाफ केंद्र सरकार को एसएलपी दायर करना चाहिए। एसएलपी दायर भी हुआ है, लेकिन उसके बावजूद जो है वो जो विरोध है, जो बंद है, वो थमने का नाम नहीं ले रहा। जहां तक आपने कहा कि किसको सबसे ज्यादा फायदा होता है, तो आज की तारीख में अगर आप कहें तो अभिषेक, निस्संदेह आज इस बंद के असर से अगर कोई एक व्यक्ति बहुत ज्यादा खुश होगा तो वो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, क्योंकि वो पिछले एक हफ्ते से जिस प्रकार बिहार में कम्युनल वायलेंस झेल रहे हैं, वैसे में अगर दलित संगठनों का ये जो उभार है, ये जो जन सैलाब है या जो उनका आक्रोश है, वो कहीं ना कहीं उस कम्युनल टेंशन को थामने में, काबू करने में या उसे खत्म करने में उन्हें काफी मदद उनके लिए काफी मददगार साबित होगा। बिल्कुल। तो लगातार देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। आपके पीछे भी हम देख रहे हैं इस समय लोग गुस्से में। हालांकि एक और बात बता दें जाते जाते मनीष, अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो, कि कुछ जगहों पर सोशल मीडिया में मैं पढ़ रहा था ब्रेक के दौरान, वो ये कि लोगों को ये भी बरगलाया जा रहा है कि दरअसल आपका रिजर्वेशन खत्म हो रहा है, इसीलिए ये प्रदर्शनकारी आए हुए हैं। तो आप और उनको क्या पता है ये विरोध क्यों बुलाया? ये बताइए कि आज आप लोग क्यों प्रदर्शन क्यों कर रहे हैं? जो SC/ST का जो एक्ट था 98 का और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तोड़ दिया गया है, विरोधी किया गया है, इसी के लिए हम लोग आज संपूर्ण भारत बंद है। यदि सुप्रीम कोर्ट इसको बदलाव नहीं करेगा, फिर से वो एक्ट लागू नहीं करेगा, तो 14 अप्रैल को इससे कहीं ज्यादा आक्रमण होगा, विशाल रूप लेगा। अभी ये हम लोग का शुरुआत हुआ है। हम लोग चाहते हैं कि ये सरकार हम लोग का आवाज सुने
हम लोग का जो मांग है, हम लोग का जो एससी एसटी एक्ट को हटाया जा रहा है, इनसे लाया जाए, नहीं तो ये रूप बहुत भयंकर रूप से, और इस बार हम लोग शांति से किए और अगला बार शांति नहीं होगा, अशांति से पूरा मनवादी सरकार है। ये मनवादी सरकार की ये सोच ये जग जाहिर हो चुकी है। भाजपा सरकार, आप होश में आइए। आप जो ये 2-3 साल से ये भीमराव अंबेडकर को जो आप वोट के चिन्ह पूजन कर रहे हैं, ये केवल उनके वोट की पॉलिसी है। हम उन मनवादी सरकार को कह रहे हैं, अगर वो होश में न आया, मेरा पुराना जैसा अगर हम लोग का आरक्षण पूरा नहीं हुआ तो फिर पूरे रोड पर, सड़क पर मांग उतरेगा। और इससे अभिषेक, आपने एक बात कही कि आरक्षण खत्म करने की बात, तो ये एक्चुअली ये र्यूमर काफी दिनों से चल रहा है और इसकी जड़ में है कि जो बार बार कभी कभी बीजेपी के मंत्री या आरएसएस के कोई नेता ये कहते हैं कि जो संविधान में संशोधन करने की बात, तो बिहार में कई राजनीतिक दल, खासकर आरजेडी ने इसके ऊपर काफी बड़ा अभियान चलाया कि अगर ये संविधान में छेड़छाड़ करके वो आपके आरक्षण को खत्म करेंगे। तो ये आप कह सकते हैं कि ये जो गलती हुई है, जो पूरे र्यूमर की शुरुआत वो बीजेपी के द्वारा हुई, लेकिन फिर बीजेपी इसको कभी काउंटर नहीं कर पाया। जिस प्रकार से उनके एक गलती को जिस आरजेडी ने इनकैश कराया, तेजस्वी यादव ने पूरे बिहार में एक यात्रा केवल इसी पे निकाली है कि यहाँ पर संविधान बचाओ देश बचाओ, यानी कि संविधान से उनका मतलब यही था कि आपके आरक्षण को, पिछड़े और दलितों के आरक्षण को खत्म कर दिया जाएगा। अभिषेक जी, आपने जो आखिरी आदमी थे आपके प्रदर्शनकारियों में, उन्होंने तो ये बात कर भी दी कि आरक्षण को हम खत्म नहीं होने देंगे। मनीष, अगर एक सवाल उनसे आप पूछ सकें, और वो तार्किक सवाल है कि वही संविधान जिसकी ये कस्में खाते हैं, हम तमाम लोग कस्में खाते हैं, वही संविधान इस देश की सर्वोच्च संस्था, सर्वोच्च न्यायिक पालिका को ये अधिकार देती है कि वो कानूनों में बदलाव की बात कर सकती है। तो क्या इस बारे में आप उनसे कुछ बात कर पाएंगे? अभिषेक यहाँ पर आवाज या आपके अभिषेक आपका यहाँ पे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा, आपके सवाल तो यहाँ पे आवाज नहीं आ रही है, काफी लगता है कि लाइन डिस्कनेक्ट हो गया है। ये बताइए कि नहीं आवाज तो डिस्कनेक्ट, जो हमारे एससी एक्ट में छेड़छाड़ किया गया है, गरीबों का यही सहारा था, जो अभी तक जिनको न्याय मिला है पैसे वालों को मिला है, गरीब का वही एक सहारा था जिसके सहारे वो लोग जीते थे। वो भी अभी तक भी जो भी गरीब है उसी के सहारे जीता था। आज हमारे उसे हटा दिया गया तो फिर हम लोग कहाँ जाएंगे, किसके पास हम लोग गिड़गिड़ाएंगे? नरेंद्र मोदी जो भी किए हैं वो बहुत गलत किए हैं। आरक्षण हटाना उनका बहुत गलत काम है, इसलिए हम लोग गरीब आरक्षण तो हटाया नहीं, जो एक हटाया गया है एससी के लिए एक हटाया गया है। हम लोग गरीब बच्चे कहाँ जाएंगे, न खेत है न बाजार है, हम लोग किसी को मिल क्या गया है। हम लोग हमेशा सताया गया है। जब संविधान लागू हुआ उस समय ये लोग कहाँ थे? अंदर संविधान में शोषण लोग किया कर रहा है, लोग का संघियों का, भाजपाइयों का, ये अंदर से ये लोग मतलब जो संविधान में एक्ट लागू है उसको हटाने का प्रयास लोग प्रत्यंत कर रहा है। दिन प्रतिदिन उल्टी गिनती शुरू हो गया। जैसा कि अभिषेक, इन लोगों के मन में एक डर है, उस डर को शायद बीजेपी ने अभी तक शायद समझा नहीं है, समझेंगे तो शायद उसे भी दूर करने का प्रयास करेंगे। इनके मन में वही डर है कि संविधान में अगर संशोधन करेंगे तो जो आरक्षण का वर्तमान में प्रावधान है वो शायद खत्म कर दिया जाएगा। मनीष, यहाँ पर जैसा कि अभी हमने देखा, यहाँ लोगों को इस तरह की गलतफहमी हो रही है कि एससी एसटी का जो आरक्षण है वो खत्म करने की बात हो रही है, जबकि ऐसा नहीं है। मनीष से हमारा अभी संपर्क यहाँ पर टूट गया है। तो यहाँ अभिषेक, जैसा कि आपने भी एक सवाल पूछा मनीष से, यहाँ पर जेडीयू का जो रुख है वो काफी अहम हो जाता है, क्योंकि इस प्रदर्शन का, जैसा कि मनीष कुमार बता रहे हैं, जेडीयू वहाँ सत्ता में भी है बीजेपी के साथ, वो कहीं ना कहीं इस प्रदर्शन और जो जिस तरीके से लोग यहाँ पर सड़कों पर उतरे हैं, जो मांग कर रहे हैं, उसका साथ देती हुई नजर आ रही है। उसकी एक बड़ी वजह भी है कि दंगों में जया, दंगे जब होते हैं तो उनकी लोकेलिटीज कौन सी होती है, किन इलाकों में दंगे होते हैं। तो जो लोग दंगों को बहुत बारीकी से पढ़ते हैं, दंगों के बाद की हालात को, तो जैसे मैं आपको ये बता सकता हूँ कि दंगे दरअसल आर्थिक आधार पर भी होते हैं कि जो समाज में ऐसे लोग जो वंचित हैं
वो हमले करते हैं एक दूसरे के ऊपर, और उसमें जो दोनों समुदाय हो सकते हैं, धार्मिक आधार पर दोनों समुदाय हो सकते हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि ऐसी भावनाएं जो उन्माद की भावनाएं वैसे सब में होती हैं, हो सकती हैं, किसी उसका कोई जाति विशेष से लेना देना नहीं होता है। लेकिन जो आखिरी लड़ाई होती है, जो जहां पर जिन इलाकों में वो लड़ाइयाँ लड़ी जाती हैं, उन इलाकों की आप तस्वीर देखिए कि वो लोग कौन होते हैं। तो जब इस तरीके का उन्माद डाइवर्ट हो जाता है या उनका ध्यान बढ़ जाता है, चाहे वो किसी दोनों तरफ, चाहे वो धर्म के आधार पर दोनों तरफ में से कोई सा भी तरफ हो, तो उसका फायदा अगर जो माहौल है उसको बदलने में किया जा सकता है। जैसे नीतीश कुमार के बारे में मनीष बता रहे हैं कि उनकी सबसे बड़ी चिंता ये थी नीतीश कुमार की कि क्या राज्य में जो सबसे पिछड़े लोग हैं, SC ST समुदाय के लोग हैं, क्या वो दूसरी तरफ अपना ध्यान आकर्षित करेंगे। तो आप देखिए उनका ध्यान बढ़ चुका है। तो दंगों के ऊपर लगाम कसने में तो इसको आसानी मिलेगी, लेकिन एक दूसरा सरदर्द जरूर है, और वो है जिसके बारे में मैं मनीष से भी पूछ रहा था कि अपोजिशन यानी कि विपक्ष इस बात को शायद बताने में कामयाब दिख रहा है कि ये जो मौजूदा सरकार है केंद्र की, ये संविधान में बदलाव कर रही है और इससे उनका आरक्षण खतरे में है। जी, और लगातार हम यहाँ पर तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं कि जिस तरह से ये एक्ट में बदलाव का जो फैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद जो दलित संगठन और साथ में कुछ राजनीतिक दलों का उन्हें समर्थन भी हासिल है, वो सड़कों पर उतरे। कई जगह हिंसा की खबरें भी आई है, और ये दिल्ली की तस्वीर आप देख रहे हैं। बंद का असर अलग अलग शहरों में हम आपको लगातार दिखा रहे हैं। इससे पहले हमने यूपी के मेरठ और फिरोजाबाद की तस्वीरें भी देखी थी। काफी संख्या में लोग सड़कों पर आए थे और हिंसा वहां पर भड़क उठी थी, झड़प देखने को मिली थी कई जगह पर। मेरठ में हमने देखा था कि जो थाना है वहां पर प्रदर्शनकारियों ने उसे वहां पर नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी, आसपास जो वाहन थे उसे भी जलाने की कोशिश की थी। तो यहां पर साफ कर दिया है केंद्र सरकार ने, कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने साफ कर दिया है कि आज सुप्रीम कोर्ट में याचिका, पुनर्विचार याचिका केंद्र सरकार की तरफ से दाखिल कर दी गई है। साथ ही रविशंकर प्रसाद जो कि कानून मंत्री भी है, उन्होंने ये दावा किया कि SC ST जो है अनुसूचित जाति और जनजाति, उनकी भलाई का पूरा ध्यान केंद्र सरकार को है। और पुनर्विचार याचिका जो दाखिल की गई है उसमें क्या कुछ कहा गया है, आइए आपको सुनाते हैं रविशंकर प्रसाद ने और क्या कहा। आज सुप्रीम कोर्ट में SC ST प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, उस पर हमने रिव्यू फाइल कर दिया है। भारत सरकार की ओर से रिव्यू फाइल हुआ है। इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि जो ओरिजिनल फैसला हुआ था उसमें भारत सरकार पार्टी नहीं थी। तो आज हमने बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू फाइल किया है, और मैं बहुत विनम्रता से कहना चाहता हूं कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के रीजनिंग से हम सहमत नहीं हैं। 26 मार्च को क्या कहते हैं कि हम लोगों ने जो है फाइल कर दिया, रिव्यू पिटीशन क्या कहते हैं कि फाइल कर दिया था। जो हमारे छात्र हैं, नौजवान हैं, अनुसूचित जाति के हैं, उनका तो गुस्सा हम समझ सकते हैं, स्वाभाविक है। लेकिन पॉलिटिकल पार्टी इसमें क्यों पॉलिटिक्स कर रही है? SC ST एक्ट को लेकर के जो केंद्र सरकार का जो रवैया है, ये साफ दर्शाता है कि ये लोग दलित विरोधी हैं, आरक्षण विरोधी और संविधान विरोधी हैं। आज हम लोगों का सदन में कार्य स्थगन प्रस्ताव आया था कि ऑर्डिनेंस लाया जाए इस एक्ट को लेकर के और एक दुरुस्त कानून बनाया जाए और उसको शेड्यूल 9 में रखा जाए, ताकि कोर्ट कचहरी में जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मंशा जो है केंद्र सरकार की, वो साफ है कि SC ST कानून को खत्म कर दिया जाए। जो बहुसंख्यक जिनकी आबादी है, वो जिस कानून से सुरक्षित है, वो चाहते हैं उस कानून को खत्म कर देना। SC ST एक्ट के संबंध में पुनर्विचार याचिका जो है दाखिल की जा चुकी है। मैं तो सभी राजनीतिक दलों से यही अपील करूंगा कि कृपया किसी भी प्रकार का कोई दंगा फसाद न हो, इस दृष्टि से सभी सहयोग करें। सर, लेकिन विपक्ष बार बार ये कहता है, उसको एक मौका मिलता है कि RSS और बीजेपी के DNA में दलित विरोध है। क्या मायने? राहुल गांधी, मैं समझता हूं कि सब सारे आरोप पूरी तरह से बेबुनियाद और निराधार हैं, और ऐसी स्थिति पैदा नहीं करनी चाहिए ताकि इस देश में किसी प्रकार से जातिगत तनाव अथवा सांप्रदायिक तनाव पैदा हो। और सभी राजनीतिक दलों की यह नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि ऐसे समय में सभी अपनी तरफ से प्रयत्न करें और सहयोग करें, ताकि
किसी भी जातिगत तनाव अथवा सांप्रदायिक तनाव की स्थिति इस देश में पैदा न होने पाए। यह सभी राजनीतिक दलों की नैतिक जिम्मेदारी बनती है। और हमारे साथी परिमल आपको बता रहे हैं जंतर मंतर का हाल, जहां पर लोग पैदल मार्च कर रहे हैं इस SC/ST एक्ट के में जो बदलाव है उसके विरोध में। फिलहाल हम मंडी हाउस के पास है और यहाँ पर आप देखिए कि इस तरीके से लोग जो हैं वो सड़कों पर हैं। खासतौर पे ये वो लोग हैं जो दलित समुदाय से हो या फिर दलित समर्थक हो, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने SC/ST एक्ट को लेकर जो फैसला सुनाया उसके विरोध में जगह जगह पे इस तरह के प्रदर्शन जो है पूरे देश भर में निकाला जा रहा है। और इसी के तहत दिल्ली में भी ये लोग जो है यहाँ पर अभी फिलहाल इकट्ठा है मंडी हाउस के पास और यहाँ से जंतर मंतर की तरफ कूच करने की कोशिश करेंगे और सीधे तौर पर कोशिश ये है कि अपनी बात रखी जाए, क्योंकि जिस तरीके से फैसला सुनाया गया उस फैसले का विरोध हो रहा है यहाँ पर। और दिल्ली और NCR से अलग अलग कोनों से लोग जो हैं वो यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर पहुंचे हैं और अपना विरोध जो है वो जता रहे हैं। पहले भी हमने देखा कि पंजाब हो, बिहार हो, जगह जगह आगजनी की भी घटना हुई है, लेकिन यहाँ पर शांतिपूर्ण तरीके से जो प्रदर्शन है वो हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक दूसरी तरफ अगर दिखाएं तो ट्रैफिक जरूर यहाँ पर बाधित हुई है। ट्रैफिक पर असर जरूर पड़ा है कि जो गाड़ियाँ यहाँ गोल चक्कर से निकल रही थी उन पे थोड़ा सा असर जरूर पड़ा है और सीधे तौर पे मांग को रखने की बात यहाँ पर हो रही है और उसी के तहत जो है ये लोग यहाँ पर फिलहाल पहुंचे हैं और अपनी बातों को यहाँ पर रख रहे हैं। कुछ लोग हमारे साथ हैं जिनसे बात करने की कोशिश करते हैं। सर, आप लोग को समझना चाहेंगे, आप लोग यहाँ पहुंचे हैं, क्या उद्देश्य है और कहाँ तक जाने की कोशिश है आप लोग? देखिए, जो SC/ST एट्रोसिटी प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एक्ट जो सुप्रीम कोर्ट ने वो किया है, मतलब इसको नलीफाई करने की कोशिश की है, ये बहुत ही ज़्यादा संगीन मामला है और ये जो माहौल क्रिएट किया गया कि इसका बेजा इस्तेमाल होता है और जो दलित उसी का विरोध कर रहे हैं। उसी का आपका नाम सर? मेरा गुरिंदर आजाद मेरा नाम। ठीक है, आपका नाम सर? मेरा नाम अशोक कुमार जयंत है। मैं वसुंधरा गाजियाबाद से आया हूँ और LIC में सर्विस करता हूँ। हम लोग जो सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन लिया है SC/ST एक्ट के अकॉर्डिंग उसके विरोध में, क्योंकि पहले भी अगर इस एक्ट को हटाने से जो जुर्म हमारे पास हो रहे हैं हमारे रूरल एरिया में उसमें कमी नहीं होगा और बढ़ेगा। कहाँ से लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए? यहाँ NCR से सभी लोग इकट्ठे हुए हैं, दिल्ली और NCR के एरिया से, और सारे अम्बेडकरवादी हैं। तक जाएंगे आप? ये जंतर मंतर पे हम लोग इकट्ठे होंगे यहाँ से और शांतिपूर्ण रूप से हम अपना प्रदर्शन। जी, आपसे आपका नाम सर? मेरा नाम लक्ष्मण इंदौरिया है। मैं भारतीय धारा समाज दिल्ली का अध्यक्ष हूँ। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा SC/ST लोगों पर जुल्म और अत्याचार करने की खुली छूट दी गई है, तो ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए कि इस तरीके से लोग जो हैं वो सीधे तौर पे नारेबाजी का दौर हो और प्रदर्शन का दौर हो, मार्च का दौर हो, वो यहाँ पर फिलहाल चल रहा है। और कोशिश यही है कि पुनर्विचार याचिका तो सरकार दाखिल जरूर करने वाली, लेकिन आज भारत बंद का ऐलान किया गया था और उसी के मद्देनजर यहाँ पर दिल्ली में भी लोग इस तरीके से इकट्ठा हुए हैं, पैदल मार्च कर रहे हैं। सीधे तौर पर आवाज बुलंद करने की कोशिश है। जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का है उससे नाराजगी है और इसी के मद्देनजर ये लोग फिलहाल सड़कों पर हैं। नई दिल्ली से परिमल कुमार, NDTV इंडिया। तो यहाँ पर लगातार आपने दिल्ली की तस्वीरें देखी, यहाँ मंडी हाउस पर लोग जमा हुए थे। ये तस्वीरें हम आपको कुछ ही देर में बताएंगे कहाँ के, लेकिन इतना जरूर दिख रहा है कि यहाँ एक पुलिसकर्मी यहाँ पर घायल दिख रहा है। और एक ग्वालियर की तस्वीर है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में 4 थाना क्षेत्रों में हालांकि कर्फ्यू लगाने की खबर भी हमारे सहयोगी अनुराग द्वारी ने दी थी। और मध्य प्रदेश के अलग अलग इलाकों से भिंड में हमने देखा था, मुरैना में हमने देखा था किस तरह से हिंसा देखने को मिली थी। और अब ये तस्वीरें हैं ग्वालियर की, यहाँ पर भी लोग जो है सड़कों पर उतरे हैं, हाथों में उनके डंडे हैं, पत्थरबाजी यहाँ पर करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पूरी तरह से उत्पात फिलहाल मचा हुआ है और कुछ देर पहले जो हमने तस्वीरें देखी उसमें एक पुलिसकर्मी घायल भी नजर आ रहा था। हम आपको बता दें क्योंकि ये तस्वीरें हम अलग अलग जगहों से काट रहे हैं, तो इन तस्वीरों में कुछ ऐसे हिंसक चीज़ें दिखाई दे सकती हैं जिनका हम ना तो समर्थन करते हैं और ना ही उनको हम दिखाना चाहते हैं। तो आपने थोड़ी देर पहले जो एक खून से लथपथ पुलिस कर्मी को देखा, उसको दिखाने का हमारा कोई मंशा या मकसद नहीं था।